डॉल्फिन अत्यधिक बुद्धिमान प्राणी है जो विभिन्न प्रकार की आवाज़ों का उपयोग करके एक दूसरे से संवाद करते हैं और वे अपने झुंड के घायल सदस्यों की मदद करने के लिए जाने जाते। हाथी दुनिया के सबसे बड़े ज़मीनी जानवर है और वे कई टन वजन उठा सकते हैं, जबकि वे अपनी सूंड का इस्तेमाल करके आश्चर्यजनक सटीकता के साथ भोजन और पानी खाते हैं। मेढक अपने जीवन की शुरुआत पानी में रहने वाले टैडपोल के रूप में करते हैं, इससे पहले कि उनके पैर और फेफड़े विकसित हो जाए जो उन्हें जमीन पर रहने की अनुमति देते हैं, जबकि फिर भी वे अंडे देने के लिए पानी में लौट आते।